पानी छीटा पड़ुचे तो तो फाइनाली आम बहुत मशक्कत कला बोट रे बसी गलु ना आउ सब लाइफ जैकेट पिंधिछु सियाड़े गोटे बाप रे सियाड़े गोटे बोट बारला ना आम वाटरफॉल रो पूरा पाखे देखो पूरा हेलो एंड वेलकम टू अनदर न्यू वीडियो मुझे दिव्यालोक आपको स्वागत कर मोर चैनल के। तो आज वीडियो बहुत ही एक्साइटिंग हवा जाऊँ कहीं आज दिन बहुत ही एक्साइटिंग। तो आम बाहरी गोटे फैमिली ट्रिप रे देखी पार्छ आम स्विफ्ट डिजायर नहीं कर जाऊँ पूरा फैमिली इे फोटो सेशन चली। तो आम बाहरी न्यू ईयर सेलिब्रेट करवा लगे गोटे खास जगह के जाऊँ जेनटा कि इंडिया रो गोटे बहुत ही फेमस जगह। तो ओडिशा भी नहीं आम ओडिशा बाहर के जाऊँ आम एक्चुअली ट्रैवल करूँ छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ रो गोटे बहुत ही फेमस जगह जेनटा कि चित्रकूट वाटरफॉल आम से जगह के जाऊँ। आपण मन को आज देखेमु कि चित्रकूट वाटरफॉल जेनटा केते सुंदर केते बढ़िया आउ आम पूरा फैमिली ट्रिप रे जाऊँ यहाँ तो बहुत ही एक्साइटिंग हवा के जाऊँ। तो चित्रकूट संगे संगे आम तीरथगढ़ वाटरफॉल भी जिमु आउ सेने गोटे अच्छे गोटे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो आम से जगह के भी जिमु। तो 2 दिन रो ट्रिप प्लान करके जाऊँ आउ आम सेने गोटे दिन स्टे भी करमु। तो जगदलपुर रे स्टे करमु आ जगदलपुर होटल रे रही करे आमे सेनु बधे 40-50 किलोमीटर दूरिया सब जगह अच्छे। तो 3-4टा लोकेशन आमे ट्रैवल करमु। तो आपण मानकर बहुत ही बढ़िया एंटरटेनिंग हवा। तो ये वीडियो के पूरा देखो मे बी 2टा पार्ट आसबा। आज पूरा डे गोटे शूट करबी मुई आ काल के गोटे डे भी आमे जेतु रहमु तो काली रो गोटे भी एपिसोड आसबा। तो आपण पूरा वीडियो के देखन आ एंजॉय करन। आसिक पहुँची गल जगदलपुर रे जगदलपुर टाउन रे अच्छु आम होटेल इटा ऑलरेडी बुक कर देचु। तो होटेल रे फ्रेश होकर बस बाहर जमु। आज प्लान अच्छे जमु चित्रकूट। तो लंच इन्हें कर देकर चित्रकूट जमु तापर जमा काल के प्लान करूँ तीरथगढ़ वाटरफॉल आउ जेन नेचर कैंप अच्छे जेन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एनके जमु। तो चलो रूम भितर जमा रूम देखे दूँ। तो होटेल रूम पहुँची गलु आम रूम नंबर 201-202 केनटा केनटा कि 212 इटा गोटे रूम इटा गोटे रूम देखो ओह डबल बेड गोटे सिंगल बेड गोटे आ रास्तार व्यू भी अच्छे। बस टीवी भी सब दीचे
আর সিয়াড়টা এটা ওয়াশরুম দিয়েছেন নাকি डबल बेड अला कबड़ फबड़ मिरर टीवी कमर टॉयलेट में बस पूरा गोटे रूम रो साइज रो टॉयलेट दीछे हाँ तो आम लंच लगी आसीचु यहाँ जगदलपुर ओडियानी रेस्टोरेंट तो इन्हें गोटे काना खावा भल बोलुचन तो आम इन्हें आज लंच लगी ट्राए करवा लगी जाऊँ तो स्टार्टर में आम मगेचु इटा मसाला पापड़ और इन्हें टी अलग प्रकार दिया इन्हें मिक्सचर पकाई तो समस्ते आग मिक्सचर की सेव सेव कौन हाँ सेव तो समस्ते स्टार्टर रे खाऊँ इटा मसाला पापड़ तापरे बाकी मेन मेन्यू रे ऑर्डर कराई आसूच आज मोर पूरा डाइट फाइट पाथरी करी मुई आज चिकेन बिरयानी मगेचे चिकेन बिरयानी खाइबी तो तार संगे ग्रेवी आउ इटा कचम्बर ता संगे इटा गोटे मीठा खीरी देछ आउ सियाड़े तु काଣା खाऊछु से बिरयानी संगे सादा भात भी खाऊचे आलू चिप्स आउ काଣା एटा पनीर मुर्जी डाली तो चलो आम एवं आम लंच के एंजॉय कर तो आम लंच कर बाहरी गलु चित्रकूट यहाँ ऑन द वे अच्छु जगदलपुर टाउन रू बाहर मैप रे देख पाथ 37 किलोमीटर इनो अच्छे तो आमको लगवा 45 मिनिट्स ओडियानी रेस्टोरेंट रिव्यू टी दियो तुमको केंदा केंदा लगला जे सादा भात भल लगला हाँ हाँ बिरयानी भाई रिव्यू दवा कहे कि से बहुत दिन पर खाई से केंता लगला बिरयानी केंता लगला बिरयानी ना रे तो राग जनता हिसाब से पकईला जे बाप रे पेट जरी गला तुम पर लोग जदी बिरयानी खाइबार लोग जे रेगुलर खाइसी सेंता पर लोग जदी बिरयानी छाड़ी दला बोले भाभी दियो सेना बहुत बढ़िया लगला कना पाइस बहुत बढ़िया लगला हां तेरा राग थिला तो एतले जानी करे हमको पाइस खीरी देथिला इडा उडा खाना शहीद महेंद्र धर्म विश्वविद्यालय डिस्ट्रिक्ट बस्तर इडा देखा जाउथो कि नै जे बड़ यूनिवर्सिटी टे अछि एटा यूनिवर्सिटी महाविद्यालय लिखाई तो ओडियानी रेस्टोरेंट रो माने प्रिपरेशन भल थिला बाकी राग बहुत थिला जेंथिले हमें खाई नहीं पारलु तो तुम परा लोग जदी छाड़ी देला बिरयानी बोले एटा बहुत चिंतार विषय नहीं है भाई सादा ठीक थिला ठीक थिला आलू चिप्स के लून थिला इधर ठंडा ही जे टेस्ट फेस्ट ठीक से जमा नहीं पड़ जाए तो फाइनली हम आसिक पहुंच गलु चित्रकूट वाटरफॉल देखो टिके तो केंता लागुचे व्यू आपण इटा होचे चित्रकूट वाटरफॉल जेंटा कि छत्तीसगढ़ रे अच्छे आम आज सका भवानीपाटना को आसिक पहुँची गलु चित्रकूट वाटरफॉल जेंटा बस्तर एरिया बस्तर डिस्ट्रिक्ट रे आसुचे एटा तो आपण मानक स्पेशली आम बुलेबार लगे आनीचु तो केंता लगला वाटरफॉल तो इटा कि कहसन चित्रकूट वाटरफॉल जेंटा कि आमर इंडिया रो नायग्रा फॉल भी कहसन यूएसए रे गोटे नायग्रा फॉल अच्छे जेंटा कि बहुत ही बड़ आउ इटा गोटे होचे इंडिया रे कहसन जे इटा होचे सेकंड नायग्रा फॉल तो इटा होचे इंडिया रो सबुठु वाइडेस्ट वाटरफॉल तो हेति लगे ताके जानसन
और जो पानी थी पूरा सबुआड़े पूरा पानी पड़ू कि जेहेतु मनसून सीजन है से वर्षा सीजन नहीं से दुईटा जगह खाली पानी पड़ू तो कैसा लगला आपण मानकू आज माने स्पेशल एक्सपीरियंस निश्चय कमेंट हमको कमेंट कर कहे। मैंने फाइनाली आसिक चित्रकूट वाटरफॉल रे पहुँची गलु ना और मुझे भीतर आड़के जाऊे सियाड़े गेट अच्छे इन्हें लिखाई स्वच्छ बस्तर ये तो चित्रकूट वाटरफॉल आस बस्तर डिस्ट्रिक्ट भितर तो ये सामना रे लिखाई एंट्रांस रे नेचर ट्रेल तो आपण मानक से रास्ता रे आसवा पड़वा याडू ये भीतर को जावा पड़वा सियाडू मत टे पानी देखा गला ना तो आगे सियाड़े जाकर देखमा सियाड़े ऊपर जेन वाटरफॉल रोड देखा जाउछ। वाव एवं आपण मैंने देखा पाउथे माने केते सुंदर लगुचे केते बढ़िया लगुचे आ तले देख भाई पानी बाप रे बाप तने केते लोग अछन देख तले खाली केते लोग अछन एटा बोटिंग लगी याडू ये रास्ता रे जवा के पड़वा तळू होई करी इने पहुँचले बोट नहीं करी साडे लोग बोटिंग करूछन आ सियाड़े देखो वाटरफॉल बाप रे बाप आउटे बेटर व्यू पाइबार लगी सेने जाकर ठिया कर देखि पारबो एटा ऊपर व्यू इनु देखि पारबो वाटरफॉल एटा होचे ऊपर आडू व्यू बाप रे एक्चुअली मानसून टाइम रे एटा पूरा फुल सब आडू पानी पड़सी जेहेतु पानी कम अच्छे तो गुटे कि दुईटा जगह पानी पड़ुछ तो सियाड़ू पूरा पानी आसছে देखि परछो और इने तळे पानी पड़ुचे तळे पानी जेन फ्लो होचे इने बोटिंग होचे बोट्स माने देखि परछो आपण मैंने देखी पारे जेन पानी पड़ुचे तले आटा पानी जेन पड़ुचे से जगह देख इन्हें टे रेनबो देखा जाउथबा कलर्स देखा जाउछे ये बहुत से नोटिस करो। तो चलो आम तलकू जमा चलो चलो आम से तलकू जमा तापरे बोट नहीं कर जमा से आड़ के बुलाबुली करमा बोट रे आपण मान तलू व्यू देखाइमु केनता लागुचे आ देख तले केते भीड़ अच्छे
तो आम तल के जाऊँ तले बोटिंग करमु आमको पूरा हे तल को जावार अच्छे इे गोटे होटेल देख बहुत ही बढ़िया सुंदर इच्छे होटेल एने रही करे व्यू देखवाटा बहुत ही मजा लगुवा जेहेतु न्यू ईयर टाइम तो बहुत ही भीड़ अच्छे पूरा रश अच्छे देखी पार्थो तो आमर इने फोटो सेशन चलता इनु व्यू पॉइंट बहुत ही बढ़िया अच्छे तो आम इने ठिया उठी कर फोटो उठाऊलु आउ देख इनु व्यू पॉइंट कण मस्त लगुच जगह देख पूरा स्ट्रेट पानी पड़ुचे और तल जगह देख पूरा पानी पूरा सेपट के जाऊँ तो फिर भी आम ट्राए कर पूरा से बाट हो तल को जीमु तले देखी पार्छ केते लोग है तो आम फोटो सेशन चलला फिर चलचु तल को तो आम सीढ़ी देकर तल के उतरुचु आ बहुत तल अच्छे पूरा इंदा बुली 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 जीव देख पूरा तल के सीढ़ी देख बाप रे केते तल अच्छे तो एंता सीढ़ी उतरी कर तलू होकर तलू उतरी उतरी पूरा से पॉइंट जाए जबार अच्छे जाके बोट मिलवा तो चलो तल को इना गोटे मझे अच्छे यहाँ नेचर ट्रेल चित्रकूट आगे आम ये बाटे तल के जाऊँ बोटिंग लगी इे काण अच्छे मोर भी आइडिया नहीं ना देखमा पर जदि टाइम हेले भीतर को जीवा इने प्राइस चार्ट लिखी जाइए बोट्र स्क्रीनशॉट नहीं कर देखी पार्बो पर एंता पत्थर मन अच्छे तो टे केयरफुली चलवा के पड़वा सब छणा छुणी चली आलू आलू चिप्स एंता दुकान मैंने पाइज स्नैक्स आइटम इटा सब पाइज वाह कहाँ लगुच रे वाह अब इनु व्यू देख जबरदस्त भाई जबरदस्त माने इटा जब आम मनसून टाइम आसते तो बोलते इटा पूरा पानी भरी था सब आड़ू पानी आसते सब आड़ू पानी पड़ी था बट एवर लगे इने दुईटा जगार खाली पानी पड़ुचे बट तलू व्यू देख जबरदस्त है पाखे जीमा चलो तो देख पा तो मुझे पूरा एंड रे आसिक ठिया होइछे आ पूरा सामना रे व्यू देखो भाई काण लागुचे व्यू देखो चारिआडे देखो चारिआडे लोग व्यू देखो जबरदस्त है आम मैंने ये ऊपर ठिया होइथिलु से पॉइंट रु चली चली आसलु आ तले काण लागुच आ बोटिंग लगी आम जिमा तो सियाड़े बोट धरी करी चारिआडे पूरा बुली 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 आम फिर रिटर्न करमु तो बोट्र प्राइस काଣା अच्छे काଣା देखमा सेना तो बोर्ड लगी चार्ट प्राइस चार्ट लगी इे फोटो सेशन चली ओह तो व्यू किंतु बहुत ही बढ़िया आउ बहुत दिन गोटे स्वप्न पूरा ही गला जे मैं फाइनाली चित्रकूट आसली आउ चित्रकूट आसिक जेन बोटिंग करवाटा हो बहुत स्पेशल तो आम ए पूरा फ्रेश आखु रस पीछू फ्रेश चली देख तो चलो पी दूँ ए आम ए बोटिंग पॉइंट के जाऊँ सामना रे बोटिंग होचे तो लोग इनो बोट धरी कर पूरा से आड़ के जीवे वाटरफॉल जाए तो देखूँ काଣା रेट अच्छे केंता काଣା पैकेज अच्छे क्या करना बुझमा रेट काଣା जे केंता चढ़वाटा जे काय पचार बाटे के जाने लोग तो एंती चढ़ुचन बोधे लाइन रे लागवा पड़वा बोधे इने देखो पैसा कलेक्ट करू क्या 100 टका देखी पचार दो भैया भैया तो ये बोट देखी पर तो लोग भरी वाला पर बाहर ले
आ सब पैसेंजर के देख माने गोटे गोटे सेफ्टी जैकेट पिंधाई तो एतकी एनश्योर करा सेफ्टी लगी। तो यहाँ बाहरला एवं जाऊे तो इाड़ू होकर नहीं कर जीवे पूरा से आड़ के पूरा सियाड़ू पूरा वाटरफॉल बुले करी फिर ये पॉइंट रे आनी करी छाड़बे। तो जे भी चढ़वार अच्छे ये जगह रे लाइन लगवार अच्छे। तो फाइनली आम बहुत मशक्कत कला बोट रे बसी गलु सब लाइफ पिंधि सियाड़े गोटे बाप रे सियाड़े गोटे बोट बाहरला ना जोश देख साइड बाय साइड गोटे बोट बाहर बाप रे बाप काड़ा जोश एबे हमर बोट बाहर छे आमे बाहर न एबे बस बस मजा लगे तो आम पूरा जीमु से कॉर्नर के पूरा बाहर बोटिंग करी पूरा बुली बुली जीमु सियाड़ पूरा बुली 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 आसू फिर रिटर्न देखी पातु हमारे आगे आहरी लोग बसीचन आम पूरा बोट रो लास्ट आड़े एंड रे बसु यहाँ बाप से आगर बोट पूरा जोश रही जाए बाकी बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस आउ देखी पार्थ सियाड़े सनसेट भी होचे चारिआडे पूरा देखी दे टिके आउ सियाड़े वाटरफॉल अच्छे बहुत बढ़िया आवर 3 लोग नाला 150 रुपीज तो 50 रुपीज इच तो बहुत सस्ता अच्छे मैंने एफोर्डेबल ये एक्सपीरियंस के 50 टका किसी खराब नहीं ना माँ भी आसते बढ़िया लगी बाकी बापा ऊपर रही गले तो कहीं नहीं आसी जेहेतु से चली नहीं पार माँ आसला जे माँ भी भीतर के नहीं आसी से बाहर रही गला आम 3 जन ही बोटिंग एक्सपीरियंस नबार लगी आसी गलु बढ़िया लगी काण लगुच एक्सपीरियंस पूरा पाके पाके जाऊँ आम पूरा वाटरफॉल पाके पाके आड़े देख ओह काण लगुच एक्सपीरियंस ना आगु भाव यहाँ मैंने पूरा सब पानी पड़ूला ऊपर सब पानी पड़ूला केनता लगुच सियाड़े फिर सनसेट होते देख पानी छिटा छिटा टे पड़ुचे यहाँ मैंने नहीं गोटे सांप देख गोटे सांप अरे बाप रे बाप केड़े सांप गोटे से भी स्विमिंग करुच्छे बाकी पूरा आम वाटरफॉल पाखे आसी गलु ना पूरा क्लोज व्यू देख बाप रे बाप और सियाड़े पानी पड़ी गए जेन धुआं बाहर देख गोटे वर्थ एक्सपीरियंस वंस इन ए लाइफ टाइम तो हवा कथा नहीं इे वाटरफॉल इे बोटिंग सियाड़े सनसेट आना लगे एक्सपीरियंस आम वाटरफॉल पूरा पाखे देख पूरा काण लगुच बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया लगे इे पूरा पानी छीटा पड़ुचे तो
ये तो पूरा आर पार की और फोन पूरा उदा सियाड़े सनसेट हो जाए पूरा पानी के देखो हाँ माँ के थोड़े आनमा सनसेट बहुत बढ़िया लगुच आज रिफ्लेक्शन पड़ू पानी ऊपर मस्त लगुच मस्त तो आम रिटर्न कर पाखापाखि गलु आउ सियाड़े छाड़ी कर आसलु आम वाटरफॉल के एबे तले बुलाबुली सारी कर आम ऊपर के जाऊँ तो फिर आम से सीढ़ी नहीं कर फिर से ऊपर के पूरा जीमु तो ये चढ़वाटा हूँ टफ पार्ट देखा जाऊ केते फास्ट आम चढ़ी पार्मा जे माँ नहीं कि आगे आगे गले ना टुगु आर मैं पछे पछे जाऊँ आम आसिक इने हालिया मारुचु आर मार नहीं कि देखा है ना जे बसी पड़े बाकी हालिया लगे पूरा से बाट हुई आसिक इे पहुँचनु आउ फिर ऊपर को हुई कर जीवार अच्छी पूरा से ऊपर की पूरा तो फाइनाली आम ऊपर के आसिक पहुँची गलु चढ़वाटा ये टफ ही गला आसिक सब बसी पड़ला ना हालिया मारी पड़े माँ बस भी बोल घुसाड़ी बोले नहीं जानी थे नहीं जाती तू जानी थे जाती तू तब तो कोई नुहे तल के देखलु पर तल के चलवा पड़वा बोली छाती हली जाऊँ तो आम तल के जाइलु वाटरफॉल तले बुलाबुली कलु आम ऊपर के पलैलु ना तो मैं आउ गए इंटरेस्टिंग जिनस कहवाटा भूली जाइली जे इधर चित्रकूट वाटरफॉल तार एक्चुअल ओरिजिन है आम कलाहांडी जेनटा कि आम इंद्रावती कहन तो इंद्रावती रिवर रु पानी आसुचे आउ इनके जेन वाटरफॉल के आसुचे तो यहाँ हूँ गोटे इंटरेस्टिंग जिनस जे वाटरफॉल आम कलाहांडी ओरिजिन जेनटा कि thuamul रामपुर बाहर तो यहाँ आज वीडियो थी तो आपको आज वीडियो के लगला निश्चय कमेंट कहे आमर तो दिन बहुत ही एक्साइटिंग था होपफुली आपण मानक भी वीडियो देखिक आपण भी बहुत भल एक्सपीरियंस मिली तो आपण मैंने भी आसवा के प्लान करेंगे तो एटलिस्ट 2 दिन प्लान कर आसम तो आज दिन आम फर्स्ट हाफ ट्रैवल में गला और सेकेंड हाफ आम ये वाटरफॉल चित्रकूट वाटरफॉल आसलु काल के आम जाऊँ कांजेर घाटी नेशनल पार्क आ गोटे अच्छे काଣା गोटे कोटुमसर केव और तीरथगढ़ वाटरफॉल तो काल के 3टा लोकेशन जीमु आम तो काली एक्सपीरियंस आहरी बढ़िया थिबा तो नेक्स्ट वीडियो रे देखामा चलो बाय बाय मुई आपण मान को ये वीडियो रे कहितले जे मुई 2 दिन रो ट्रैवल प्लान करि कर जाउछे एक्चुअली पूरा फैमिली संगे 2 दिन ट्रैवल प्लान करि कर जाउछु बट एक्चुअल रे आमे गोटे दिन ट्रैवल कलु जेन बुलाबुली कलु आपण मान जेन आज रो वीडियो देखले चित्रकूट वाटरफॉल रो वीडियो तारपर नेक्स्ट डे जेन प्लान करथलु नेक्स्ट डे माने सेकंड डे रे भी आमे ट्रैवल करमु आ वीडियो बनमु बट सेटा कैंसिल करबा पड़ला आ आमे समस्त घर के रिटर्न करगलु गोटे फैमिली इमरजेंसी लगी तो सेति लगी आ नेक्स्ट डे आमे ट्रैवल नहीं करी कि कोनोसी प्रकार रो वीडियो नहीं बने तो आमे घर के आसी कर पहुंच गलो आ एबे मुई घरे अच्छे तो सेति लगी मैं भाबली जे आपण मन को जने देसी जे तो आमे 2 दिन प्लान करि कर जाइथनु आ मैं आपण मन को कहितली जे 2टा एपिसोड आसबा गोटे दिन चित्रकूट वाटरफॉल रो आ गोटे दिन जे नेक्स्ट वीडियो आसबा सेटा कांजेर वैली नेशनल पार्क आ कुटुमसर केव हेटा जेन बुलाबुली करबार वीडियो बनेमु बोली करी बट सेटा कैंसिल करबा पड़ला तो नेक्स्ट वीडियो आ आपण सेटा नहीं पाउन तो सेटा भाबली मैं आपण मन को जने देसी तो आज रो वीडियो आपण मन को जदी भल लागला तो प्लीज लाइक एंड शेयर करबे आ कमेंट्स रे कहबे जे आपण मन को केनता लागला वीडियो तो आज जदी वीडियो देखछन थैंक यू सो मच सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।